तो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ कुलदीप शर्मा एंड यू वाचिंग के एस टिप्स चैनल। आज जो हमारे पास कंप्लेंट आई है, बहुत ही अजीबो-गरीब सी कंप्लेंट आई है। ये वॉशिंग मशीन है, कस्टमर का बोलना है कि इसको भूत लग गया है, तो अब इसके भूत निकालेंगे। ये बहुत ज़्यादा शोर डालती है और जो आसपास के जो लोग हैं वो सबको इकट्ठा कर लेती है। यहाँ पे ये देखिए, इसका ड्रम है। इनका बोलना है कि जो हमारी कपड़े सुखाने वाली साइड है वो ही यहाँ पे जो है शोर डालती है। इतना डालती है कि सारे जो आस पड़ोस के लोग हैं सब इकट्ठा हो जाते हैं। अभी मैं आपको चला के दिखाता हूँ इसको एक बार कैसे बोलती है। पे अभी हमने इसको कर दिया स्टार्ट। आप इसकी आवाज़ सुने कि कैसे आवाज़ कर रही है। तो ये पूरा जो अड़ोस पड़ोस है सबको इकट्ठा कर लेती है जब ये लोग कपड़े सुखाते हैं। तो इन्हों का बोलना है कि इसको भूत लग गए हैं। तो अभी हम साइड पे है, देखा है, तो अभी इसको खोलेंगे। ये लो जी, हमने इसको खोल लिया है। इसका जो बैक कवर है उसको खोल लिया। मोटर है यहाँ पे ड्रायर की, इसको हम देख रहे हैं। देखते रहिए, देखते देखते आपकी आंखें दुखने लग जाएंगी। तो अभी इसको मोटर को हमने खोलना है। अगर आप नहीं खोलना चाहते तो ये बोल्ट लगा, इसको खोलो, ड्रम को निकालो। जो ड्रम की सील है उसका जो बुश होता है वो सूख चुका है। इसको आपने या तो ऑयल लगाना है, ऑयल लगाओगे बढ़िया बात है, ग्रीस लगा देना ऊपर से ताकि इसको घूमने में आसानी हो। तो यहाँ पे रगड़ बल ज़्यादा हो रहा है तो हीट होने के कारण वहाँ से वो शोर मचा रही है। फॉल्ट कोई नहीं है, बस इतना ही फॉल्ट है। सबसे पहले ऊपर का कवर निकाल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे कवर लगा हुआ है, बड़ी आसानी के साथ थोड़ा सा खींच के निकल जाएगा। हर एक मशीन का अलग अलग जो लॉक और पेच होते हैं। यहाँ पे इसका आसान था तो ऐसे हमने निकाल लिया। अभी ड्रम को घुमा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। आप ड्रम को कवर के साथ घुमाओगे, लगा होगा जब कवर, तो आपको ऐसा लगेगा कि कोई चीज़ अंदर फंस गई है, पर कोई चीज़ नहीं फंसी होती। जो सील होती है सूखने के बाद वो ही ऐसे बोलती है। तो अभी मैं आपको घुमा के दिखाता हूँ। ये देखिए, अभी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। ये देखिए, बिल्कुल आवाज़ ख़त्म हो गई है क्योंकि इसका लुब्रिकेशन था वो ख़त्म हो गया था। अभी इसको हमने लुब्रिकेट कर दिया है, तो जिसके कारण बड़ा ही स्मूथली और आराम से ये घूम रहा है। अभी इसके जो भूत हैं हमने निकाल दिए हैं। यहाँ पे यंत्र मंत्र कली कलंतर करके निकाल दिए हैं। इसको आप अपने घर पे भी बड़ी आसानी के साथ कर सकते हो। थोड़ी बहुत तो आपको नॉलेज होनी चाहिए, ज़्यादा कुछ नहीं है। ड्रम को निकालना, ड्रम को ऑयल लगा के दोबारा से फिट कर देना है। तो यहाँ पे हमने कर दिया। अभी कस्टमर का बोलना है कि एक बार आप कपड़े डाल के थोड़ा सा इसको घुमा के दिखा दो। तो हमने इसके अंदर एक गीला कपड़ा डाला है, उसी के कारण जो वाटर आ रहा है।